अभी सीज़न में बहुत चेंज आया है, अचानक गर्मी के बाद बहुत बारिश का भी मौसम आया है। तो इस मौसम में अगर आपको टॉन्सिल हो जाता है तो आपको क्या करना चाहिए, आपको हल्दी की गांठें लेनी चाहिए और उसको तवा पे जैसे रोटी बनाते हैं जब गर्म हो जाता है उस पर हल्का सा पका लीजिए चारों तरफ घुमा घुमा के। और उसके बाद रात में सोने टाइम ना, जैसे बहुत लोग वो खाते हैं ना खैनी, वैसे मैं खैनी खाने के लिए नहीं कह रही हूँ, अंदर में आपको रखना है इसके अंदर। और जब आप रखेंगे ना तो आपको जो कोल्ड एंड कफ है उससे काफ़ी राहत मिल जाएगा। एक और चीज़